गए इसलिए। अरे सही है। चलो आ रहा खतरनाक खतरनाक टर्निंग पॉइंट आ रहा है। हाँ of course yes अभी जाना किसी को पानी में जाओ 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 हाँ जाओ भाई जाओ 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 हाँ जाओ जाओ भाई जाओ नहीं डूबता भाई जैकेट फ्लोट करता नहीं जाओ हाँ ठीक है ठीक कूदो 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 हाँ जाओ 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 उसको जैकेट से खींचो जैकेट के शोल्डर से आएगा वो खींचो जोड़ लगा के अभी है कोई जाने वाला जाओ जाओ अपना स्पेक्स दो जाओ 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 भाई जाओ भाई खींचो भाई जैकेट से खींचो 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 वो जैकेट से खींचो भाई यार खींचो ना आगे को कैसे आदमी है Okay, once again, ready to get down. Okay, ready to get down, get down, get down, get down, get down, get down, get down. आगे जाओ, आगे, आगे, आगे. आगे जाओ भाई, आगे. Get down, get down. Okay, get back. Get back, get back. यार ग्लास अंदर ही होगा कहीं क्या किया यार अरे बोतल है भाई बात अरे खाली पट है मार क्या भैया कूद सकते सब जने हो गए रे मजा यहाँ पे स्टोन ही स्टोन है हाँ यहाँ पर स्टोन बहुत है आगे देखो जहाँ पे थोड़ा सेफ भी आपको वहाँ पे ऐसा ना भैया ओके यू विल गो जब आप
अगली बार जाएंगे तो अपने सर के बल मत जाओ, क्योंकि दिस इज़ नॉट सेफ इन वाइट वाटर। रिवर में इस तरह की डाइविंग सेफ नहीं है। वाई? क्योंकि स्टोन्स है, आप पत्थर को देख ही नहीं पाएंगे। सो जितना कोशिश हो सके अपने छाती के बल जाओ, छाती के बल। आपने जैकेट पहना, आपको कुछ नहीं होएगा। सर के बल जाएंगे आपको लग सकता है, ठीक है।